आप Redmi का मोबाइल यूज कर रहे हैं और Redmi के मोबाइल में आपको स्पीकर या साउंड का प्रॉब्लम देखने मिल रहा है, साउंड काफी लो आ रहा है, तो क्या कारण होता है जिसके चलते ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, आपको वीडियो में क्लियर होने वाला है। सबसे पहले आप क्या करें, सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आप नीचे में जाइएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पे क्लिक करें। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको मीडिया साउंड का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये साउंड आपका यहाँ पे कम किया हुआ है तो इसको सबसे पहले तो दोस्तों आपको इस प्रकार से फुल कर लेना है। बाकी आपको रिंगटोन और अलार्म का साउंड देखने मिलेगा। देन नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड असिस्टेंट का, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल एप्स। अगर ये ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑन किया हुआ रहता है तो जितने भी एप्लीकेशन आप यूज करते हैं सभी एप्लीकेशन में जो साउंड आती है वो दोस्तों आपको अलग अलग देखने मिलेगा। किसी एप्लीकेशन में जो ऑडियो है वो काफी लो आएगा, किसी में हाई आएगा। तो इस ऑप्शन को आपको क्या करना है, बंद कर लेना है, तो सभी एप्लीकेशन में सेम साउंड सुनने को मिलेगा। देन आप यहाँ से बैक होने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा साइलेंट मीडिया इन साइलेंट मोड। अब ये ऑप्शन अगर आपका ऑन किया रहता है तो इसमें क्या होता है कि जब दोस्तों कोई वीडियो को आप ओपन करते हैं, म्यूजिक ओपन करते हैं, गेम को ओपन करते हैं, तो उसमें जब ऑडियो आता है तो वो ऑडियो दोस्तों वो साइलेंट में रहता है, एक भी ऑडियो आपको सुनाई नहीं देता है। जब तक आप यहाँ पे वॉल्यूम बटन को प्रेस नहीं कीजिएगा तो ऑडियो सुनने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए इस ऑप्शन को बंद कर लेना है। तो जैसे एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा तो साउंड आपको सुनने को मिलेगा। सबसे पहला चीज आपको ये कंप्लीट कर लेना है। कंप्लीट करने के बाद आप यहाँ से बैक होने के बाद नीचे जाए। नीचे जाने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है, देन एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे हियरिंग वाले ऑप्शन में जाना है और वो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा ऑडियो बैलेंस का। अगर ये बैलेंस आपका इधर में लेफ्ट में या राइट में अगर फुल किया हुआ है तो आप यहाँ पे इस प्रकार से ना सोच लीजिएगा कि ये फुल किया हुआ है तो दोनों में स्पीकर में सेम साउंड मिलेगा। आपको क्या करना है, इसको दोस्तों बीच में इस प्रकार से एडजस्ट करना है, या एडजस्ट किया हुआ तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, एडजस्ट कर लीजिएगा तो लेफ्ट और राइट में दोस्तों दोनों स्पीकर में आपको सेम साउंड सुनने को मिलेगा। तो ये चीज से भी दोस्तों आप इसको फिक्स कर सकते हैं। उसके बावजूद भी अगर आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा है तो आपको अब अपना स्पीकर चेक करना है कि आपका स्पीकर कहीं खराब तो नहीं हो गया है। वो चेक करने के लिए सिंपली क्या करें, सेटिंग में जाए और सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फोन में जाना है, डिटेल इन्फॉर्मेशन में जाना है, कर्नल वर्जन मिलेगा 7 से 8 बार टैप करना है और यहाँ पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे टॉप स्पीकर टेस्ट और बॉटम स्पीकर टेस्ट मिलेगा, इस पे क्लिक करना है और जो भी दोस्तों यहाँ पे वॉइस बोलेगा उसको दोस्तों आपको यहाँ पे डालना है। जैसे मैंने 2 और 6 यहाँ पे डाला तो यहाँ पे देखिए ओके वाला ऑप्शन आ गया। ओके वाले ऑप्शन पे दोस्तों इस प्रकार से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये ऑप्शन काफी अच्छा देखने मिलेगा। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे पास कर सकते हैं। इस प्रकार से जो आपको यहाँ पे लो सुनने को मिल रहा है वो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पे पास कर सकते हैं। तो ये आपको यहाँ पे सिर्फ टेस्ट कंप्लीट कर लेना है, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका स्पीकर सही है कि खराब है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं।